आइए जानते हैं कौन सा जानवर आपको कितनी देर में मार सकता है। नंबर 1, क्रोकोडाइल एक पानी में रेंगने वाला जीव है जो कि अपने खतरनाक जबड़े से किसी भी इंसान को सिर्फ 4 मिनट में मार सकता है। नंबर 2, किंग कोबरा दुनिया के सबसे खतरनाक जीवों में से एक जो कि अपनी प्रजाति के सांपों को खा जाता है। अगर ये किसी भी इंसान को काट ले तो सिर्फ 20 से 25 मिनट में उसकी मौत हो जाएगी। नंबर 3, गोरिल्ला वैसे तो आमतौर पर गोरिल्ला इंसानों पर हमला नहीं करते। अगर ये किसी भी इंसानों पर हमला करने पर आ जाए तो दुनिया के सबसे ताकतवर इंसान को 10 से 15 मिनट में खत्म कर सकते हैं। आपका सबसे फेवरेट जानवर कौन सा है?